welcome back to channel, that is Sagar's Life, our channel name. And in today's video, we are going to do the unboxing and installation of night eye LED lights, which are suitable for car, motorcycle, scooters. These are the H4 type, which I have ordered from Banggood.com. So, without wasting time, let's do the unboxing. These are the LED lights, which are the H4 type. Let me give the closer look for you. So this is the box. It comes with 3 years warranty. These are the high definition 9000 lumens and 6500 color temperature. These are the H4 fits. So H4 fits for any of the car, bikes. Normally all the bikes and scooters comes in India with the H4 type fits. So it is suitable for us. What we have this side, these are the manufacturer in China. It's the same Chinese language and the barcode. So let's do the unboxing. So this is the service manual. It shows all the information that how to fit in your car, scooter or bike. I'm going to install it on my Gixxer, because as you guys are aware that in RR310 already have the projector LED lights in best in category. And the Gixxer comes with the halogen light, which is don't have much power for in night riding. So I'm going to install it on my Gixxer. So let's remove it. Oh, these are the heavy one and the premium finish. It have the fan at backside to keep the LED lights cool. And this is the H4 type, which three pins, which means it is the H4 type. It also comes in H4, H7, 11. Everything is mentioned on their listing page. I will provide the link in the description box if you guys want to buy it. This is the H4, means it's come with the three sides LEDs for low beam and high beam. Its build quality is very good. The heavy one, which looks premium too. Also, it comes in a pack of two, as they prefer it for car. So they gives two in one pack. आप एक अपनी बाइक के ऊपर यूज़ कर सकते हो और दूसरी आपके दूसरी बाइक या स्कूटर्स के ऊपर यूज़ कर सकते हो. चॉइस इज योर्स, और यू कैन सेल इट टू इट्स योर फ्रेंड. सो दिस इज द LED lights. सो नाउ वी गो टू माय Gixxer एंड स्टार्ट द इंस्टॉलेशन. ऑल्सो आई हैव ब्रॉट दिस स्टैनली 46 पीसेस ऑफ रेंज टूल. दैट इज द स्मॉल रेंज टूल, विच वन आई हैव, विच इट्स द बिग वन. And it is the small wrench tool with a screwdriver and Allen key type to open the fairing of RR310. So let me show it to by opening it. One, lock one, lock two, and here it is. These are the Allen key slot and these are the screwdriver with star type, plus type and minus type. Or these are the numbering for it. And here we have small wrench tool with 4 to 14 mm. Also we have this small part which will be converted to T-spanner. इसको यहाँ पे कनेक्ट करके T-spanner बन जाएगा और जो भी किट चाहिए आपको आप इंस्टॉल कर सकते हो. So it is good brand, so I trust it lot, because my other tool kits also have the Stanley one. Build quality is very good. Also they provide some Allen keys, 3 Allen keys. These are the L-type tool for opening. This is the screwdriver where we can connect it to any of these and make it screwdriver, good one. So this is the extension for screwdriver or wrench tool. This is the small extension. So now I'm going to use this one for opening the front fairing of Gixxer. So let's start. तो आप देख सकते हो, मैंने इसके पहले भी एक स्टॉक जो बल्ब था वो निकाल के ये बल्ब डाला था,
विच इज़ हैव वेरी लेस कैपेसिटी ऑफ LED, बट इससे भी कुछ फ़ायदा नहीं हुआ, लाइट का थ्रो अभी भी बहुत कम है रात के टाइम। सो ये बल्ब भी आपको निकाल के दिखा देता हूँ, कुछ कौन से बल्ब को मैंने अपडेट किया था। ये इसका फ्लो है, इसके अंदर भी 4 LED लाइट्स है, 2 ऊपर 2 नीचे, और इसके अंदर ब्लू रिंग है, ब्लू और पिंक रिंग्स टाइप है। जब जैसे जैसे मोड चेंज करते हैं हाई बीम और लो बीम में, उसके मोड चेंज हो जाते हैं। लेट मी स्विच टू हाई बीम। ये हाई बीम है, आप देख सकते हो चारों LED लाइट्स जल चुकी है और वो रिंग बंद हो गई। तो अभी लो बीम पे आ गया और रेड रिंग बन गई उसके ऊपर। अभी जब मैं वापस स्विच करूँगा हाई बीम, ये हाई बीम और वापस लो बीम, तो अब ये बन गई पिंक। तो दोनों भी कलर की रिंग ऑन है इसके अंदर, सो बिकॉज ऑफ दैट ये ऐसा इफेक्ट दे देती है। तो अब जब मैं उसको हाई बीम पे शिफ्ट करूँगा तो ये एज अ फ्लैशर काम करेगी, आप देख सकते हो। तो एज अ फ्लैशर काम करता है, लो बीम तो ऑन रहती है और जो नीचे के दो LED बल्ब्स है वो एज अ फ्लैशर काम करते हैं। सो ये हेडलैम्प चेंज करने के लिए आप दो स्टाइल से कर सकते हो। एक तो ये बल्ब नीचे से, यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, तो ये बल्ब का रबर कैप है और ये उसका H4 कनेक्टर है। तो ये कनेक्शन रिमूव करने के बाद ये जो रबर डस्ट ग्रिप है वो रिमूव कर देंगे और उसके बाद हेडलैम्प स्लाइडली बाहर की तरफ रिमूव कर देंगे। तो एक प्रॉब्लम है यहाँ पे, अगर मैं इस तरह से करता हूँ आप प्रॉपरली देख नहीं पाओगे क्योंकि मुझको कैमरा एडजस्ट करने के लिए बहुत लेस जगह है यहाँ पे। सो मैं क्या करूँगा, तो आप लोगों के लिए मैं क्या करूँगा, ये कवर रिमूव कर दूंगा। सो ये कवर रिमूव हो जाएगा और उसके बाद मैं प्रॉपरली यहाँ से हार्ड नीचे डाल के बल्ब चेंज कर दूंगा, तो आपको भी प्रॉपरली विजिबल होगा। सो आई एम गोइंग टू यूज दिस न्यू स्टैंडली, यहाँ पे मैंने LN की डाल दी, 4 नंबर की चलती है इसके अंदर। सो लेट्स स्टार्ट इट। सो सब स्क्रू रिमूव कर दिया हम लोगों ने, ये पार्ट्स रिमूव कर देते हैं स्लाइडली, ये ऐसे ऐसे रिमूव हो जाता है। ये फेयरिंग को थोड़ा सा आपको बाहर की तरफ शिफ्ट करना है, दैट्स इट। यहाँ से इस कवर को ऊपर की तरफ मूव करना है, सेम यहाँ पे। सो ये रिमूव हो चुका है, जब ये आप रिमूव करोगे ये ओडोमीटर भी रिमूव हो जाता है, तो उसके लिए उसकी जो वायर है वो तो हमको नीचे से रिमूव करना पड़ता है फर्स्ट। सो लेट मी रिमूव इट। इसका कनेक्शन मैंने नीचे से कर दिया, डोंट वरी आप रिमूव कर सकते हो। इसका जो कुछ भी सेटिंग वो रिसेट नहीं होगा, जितना भी ओडोमीटर है, फ्यूल कैपेसिटी है, जितने भी ट्रिप मीटर है, वो एज इट इज वैसे रहेंगे इन इट्स मेमोरी। अब ये रिमूव कर देता हूँ। सो ये रिमूव हो चुका है, यहाँ पे कनेक्टर रहता है तो हम लोग रिमूव कर दिया, तो इसको बाजू में रख देता हूँ। सो ये इंटरनल वायरिंग दिखती है ऐसे, यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे येलो इलेक्ट्रिक टेप, ये मैंने इंस्टॉल की थी जब मैंने U7 फॉग लाइट इस बाइक के ऊपर इंस्टॉल की थी, तो उसका जो पावर कनेक्शन है जो इस वायर से लिया था मैंने, तो अभी मैंने जो U7 वायर रिमूव कर दिए। अगर आप लोगों ने U7 फॉग लाइट का वीडियो अभी तक देखा नहीं है तो देख लीजिए, आई बटन में अभी आ जाएगा। अभी तक का मेरा सक्सेसफुल वीडियो है वो, उसके ऊपर 1 लाख के ऊपर व्यू हो चुके हैं। सो आई विल रिकमेंड यू गाइस गो एंड वॉच इट। सो वो जो है वो डस्ट कैप है हेडलाइट बल्ब की, उसको हम रिमूव कर देंगे और उसके पहले H4 कनेक्शन है यहाँ पे, आप देख सकते हो ये जो ब्लैक कलर का, तो यहाँ से वो कनेक्टर रिमूव कर देंगे और फिर डस्ट कैप रिमूव कर देंगे और बल्ब स्लाइडली बाहर आ जाएगा। वेरी इजी प्रोसेस है, लेट मी शो यू। सो ये H4 कनेक्टर रिमूव हो चुका है, तो ऐसे रहता है H4 कनेक्टर, जैसे हेडलाइट के ऊपर आपने देखा 3 ऑप्शंस रहते हैं। सो इसके अंदर वो प्लग डाल दूंगा वायर का, सो डस्ट को रिमूव कर देता हूँ। ऐसे रहता है डस्ट कवर, ये जो ऑप्शन दिए रहते हैं, अगर बल्ब ज़्यादा हीट हो जाता है तो उसकी गर्म हवा बाहर निकलने के लिए उसको ऐसे कनेक्टर दिए जाते हैं, तो ये ऐसे बढ़ जाता है। इसकी तो अभी कुछ नीड नहीं है हमको, क्योंकि अपने जो न्यू LED बल्ब्स हैं उसके अंदर फ़ैन दिया हुआ है फॉर बेटर कूलिंग, सो कोई भी डस्ट उसके अंदर नहीं जाएगी, फ़ैन उसको बाहर फेंक देगा। सो करंट हेडलाइट की पिन सॉकेट रिमूव कर देता हूँ। सो ये पिन रिमूव हो गई है, अभी हेड बल्ब रिमूव कर देता हूँ। ऐसी बिल्ड क्वालिटी थी, देख सकते हो इसको इंस्टॉल करके 2.5 साल हो चुका है मुझे, एज इट इज अच्छी कंडीशन में, कुछ डस्ट भी नहीं उसके अंदर थैंक्स टू दिस डस्ट कवर। सेम कनेक्टर H4 3 कनेक्शन, तो कौन से ले लो ये ले लेता हूँ। सो आप देख सकते हो कनेक्शन टाइप, इट्स द सेम काइंड ऑफ H4 कनेक्शन फॉर बोथ द बल्ब। अब ये कनेक्शन टेस्टिंग के लिए देख लेता हूँ ऐसे इंसर्ट करके, इज इट वर्किंग और नॉट। सो इंसर्ट हो चुका है, सो लेट मी ऑन द बल्ब।
लाइट ऑन हो चुकी है और आप देख सकते हैं फैन रोटेट हो रहा है अंदर। लेट मी स्विच इट ऑफ, ये फैन स्टॉप हो गया। और अब दिखाता हूँ एलईडी लाइट्स का फ्लो। सो ये है करंटली लो बीम पे, लेट मी स्विच टू हाई बीम। ये हाई बीम लग गई, लेट मीन हाई बीम पे आप देख सकते हो इस तरह की लाइट जलती नहीं है लो बीम पे। जब मैं हाई बीम पे स्विच करूँगा तो ये भी ऑन होगी। तो ये अभी तीनों एलईडी लाइट्स चालू है। एक चीज़ यहाँ पे आपको ध्यान रखनी है, इसकी पावर बहुत ज़्यादा है। दीज आर द 36 वॉट बल्ब। सो मेक श्योर आपकी बाइक का इंजन ऑन हो तभी आप हेडलाइट्स ऑन रखें, अदरवाइज इट विल रिजल्ट इन ड्रेन योर बाइक बैटरी। सो अभी इसको इंस्टॉल कर देता हूँ। एक चीज़ तो कन्फर्म हो गई, ये प्रॉपरली वर्क कर रहा है। सो आप देख सकते हो बल्ब तो मैंने परफेक्टली फिट कर दिया है, उसका जो लॉक है वो भी इंस्टॉल कर दिया है, परफेक्टली बैठ चुका है और कनेक्शन भी यहाँ पे कर दिया है। सो लेट मी स्टार्ट द एलईडी लाइट्स। लाइट्स ऑन हो चुकी है। सो ये है लो बीम, लेट मी स्विच टू हाई बीम। आप देख सकते हो जब हाई बीम करते हो तो नीचे की एलईडी भी स्टार्ट हो जाती है और ऊपर की जो लाइट्स है वो ऑन रहती है। अभी लो बीम है, नीचे की लाइट चली गई और ये हाई बीम नीचे की फ्लो आ गई। तो एलईडी लाइट तो इंस्टॉल हो चुकी है। तो अभी क्या करूँगा, ऊपर का जो फेयरिंग का जो पार्ट है, जो स्पीडोमीटर है और जो हम लोग ने रिमूव कर दिया है उसको इंस्टॉल कर दूंगा। और जो मेन लाइट का जो फ्लो है, जो अभी तो दिन में तो हमें पता नहीं चलेगा, इस हेडलाइट का मेन फ्लो रात को दिखा देता हूँ, तो आपको बहुत अच्छी तरह से आइडिया आ जाएगी इस बल्ब की पावर की। तो मिलते हैं रात को। हाय फ्रेंड्स, सो इट्स नाइट टाइम, सो इट्स टाइम टू चेक आउट द न्यू हेडलाइट फ्लो। सो द बाइक इंजन इज रनिंग नाउ। I will always suggest you make sure your bike engine should be on whenever you switch on these headlights, because as said earlier it's a 36 watts bulb, so it takes lots of battery. If you keep the headlights on in without engine running, so it's going to drain your bike battery. Let's start the headlight. लो बीम हाई बीम, लो बीम हाई बीम। अब देख सकते हो हाई बीम कहाँ तक जा रही है, उस एंगल तक जा रही है हाई बीम, और लो बीम यहाँ पे नीचे फ्लो हो रहा है। लेट मी स्विच ऑफ द हाई बीम, तो ये एरिया वापस ब्लैकआउट हो जाएगा। देखा, वापस लो बीम पे आ गए। लेट मी स्विच टू हाई बीम। ओ मैन, कितना फ्लो है, देखिए पूरा एरिया ब्राइट हो चुका है। डेफिनेटली इट्स अ गुड हेडलाइट बल्ब फॉर एनी ऑफ द बाइक और स्कूटर। फ्रंट से दिखा देता हूँ हेडलाइट्स का फ्लो। ओ मैन, सो आगे से हेडलाइट्स दिख रही है ऐसे फुल फ्लो इन हाई बीम। लेट मी स्विच टू लो बीम। ये लो बीम में और ये हाई बीम। वापस एक बार दिखा देता हूँ पूरी लाइट्स बंद करके। सो आप देख सकते हो कितना अंधेरा है यहाँ पे। और लेट मी स्विच ऑन द लाइट्स। ओह, काफ़ी ब्राइट है ये हेडलाइट। आई एम मस्ट श्योर ये मेरा पर्पस सॉल्व कर देगी इन राइडिंग इन डार्क रोड्स। सो और एक चीज़ दिखा देता हूँ, ये जो हेडलाइट बल्ब है जो पास लाइट से भी लाइट आउट होता है। लेट मी स्विच ऑन द पास लाइट। ये देखिए, तो पास लाइट से भी काम कर रहा है। नॉर्मली मैंने कुछ कुछ बल्ब देखे थे उसके ऊपर पास लाइट्स नहीं चलता है, सिर्फ हाई और लो भी ऐसे करना पड़ता था फ्लैशिंग द पास लाइट्स। सो ये भी फैसिलिटी है इस बल्ब में। सो फ्रेंड्स, आई एम करेंटली इन द फ्रंट ऑफ द बाइक और आप देख सकते हो ये लो बीम में है, कितनी ब्राइट है हेडलाइट्स। सो मैं डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा आपको, इफ़ यू गाइज वॉन्ट टू अपग्रेड योर बाइक स्कूटर्स और द कार्स हेडलाइट, गो फॉर इट, इट विल डेफिनेटली सर्व योर पर्पज। बिकॉज ये नाइट आई की जो ब्रांड है वो बहुत अच्छी ब्रांड है, ऑल्सो इट्स कम विथ 3 ईयर्स वारंटी, तो और क्या चाहिए भाई। सो इफ़ यू गाइज वॉन्ट टू परचेज इस प्रोडक्ट की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे दूंगा, यू गाइज कैन परचेज इट। सो दैट्स इट इन दिस वीडियो। एज ऑलवेज, इफ यू गाइज लाइक दिस वीडियो, डोंट फॉरगेट टू हिट दैट लाइक बटन, शेयर विथ योर फ्रेंड। एंड हाँ, इफ यू हैवंट सब्सक्राइब टू माई चैनल एट, देन प्लीज डू सब्सक्राइब।
सो इसके बाद के नेक्स्ट एपिसोड आएंगे महाबलेश्वर की राइड के, जो मैंने मानसून में राइड की थी, और उसके बाद RR310 का चेन रोलर के ऊपर कैसे लेआउट ऐड करते हैं और उसकी चेन कैसे टाइट करते हैं। तो दिस इज सागर साइनिंग ऑफ, बाय बाय। तो अभी हम हैं हाई बीम पे। ओ मैन, थोड़ा लाइट इट इज़। कितना फ्लो है आप देख सकते हो।